अस्सलामुअलैकुम डियर एस्पायरेंट्स, उम्मीद करती हूँ कि आप खैरियत से होंगे। बात करते हैं आज पंजाब पब्लिक सर्विस कमीशन के थ्रू जो रिटर्न टेस्ट क्लियर किया था लोगों ने कैनाल पटवारी BPS 11 के लिए। अच्छा, तो इसके लिए जो है रिटर्न का रिज़ल्ट आ गया था और इसमें अब लोग वेट कर रहे थे टाइपिंग टेस्ट के लिए। तो टाइपिंग टेस्ट के लिए जो शेड्यूल आ गया है वो अपर चनाब कैनाल सर्कल लाहौर। इस सर्कल में लाहौर, गुजरांवाला, सियालकोट डिस्ट्रिक्ट जिनके डोमिसाइल लाहौर से हैं, गुजरांवाला और सियालकोट से थे और जिनका रिटन टेस्ट क्लियर हुआ है, उनको टाइपिंग टेस्ट के लिए उनकी मेल जो उन्होंने ईमेल दी हुई थी, मेंशन की थी, उस पे उनको ईमेल रिसीव होना शुरू हो गए हैं टाइपिंग टेस्ट के लिए। उनमें इनकी डेट 1 जून जो है, जून का फर्स्ट वीक है, उसमें इनको डिफरेंट डेट्स में लोगों को बुलाया जा रहा है टाइपिंग टेस्ट के लिए। आप अपनी मेल चेक करें। आपको PPSC की साइट पे इससे कुछ अभी रेलेवेंट नोटिफिकेशन नहीं है, लेकिन आपको पर्सनली हर बंदे